अस्सलामुअलैकुम। यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं हमजा अली। आज मैं आपको एक ऑडियो रिकॉर्डिंग ऐप के बारे में बताऊंगा। अगर आप नज़्म, नात, पोट्री, सॉन्ग या यूट्यूब के लिए रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो ये ऐप आपके लिए बेस्ट है। इस ऐप का नाम है इको। आपने गूगल प्ले स्टोर में जाकर इको लिखना है। जैसे आप इको लिखेंगे तो ये ऐप आ जाएगी। आपने इसे सबसे पहले आप इसे डाउनलोड कर लेना है। मैंने डाउनलोड की हुई है, मैं ओपन करता हूँ। ये है इस ऐप का इंटरफेस। आपने सबसे पहले इसकी सेटिंग कर लेनी है। ऊपर 3 डॉट पे आपने क्लिक करना है तो दरमियान में सेटिंग है, आपने सबसे पहले इसकी सेटिंग कर लेनी है। इसका सबसे पहले ऑप्शन है इंस्टेंट रिप्ले, आपने इसे ऑन ही रहने देना है। इसके बाद नीचे ऑप्शन है रिकॉर्ड बटन, आपने टैप टू रिकॉर्ड पर चेक लगा देना है। उसके बाद नीचे ऑप्शन है इको इफेक्ट, आपने इसे ऑन ही रखना है। इसके बाद नीचे ऑप्शन है इको वॉल्यूम, आपने इसे 10% ही रखना है। इसके बाद नीचे ऑप्शन है इको डिले, आप इसे पहले ऑप्शन पर ही रखना है 0.1 सेकेंड। सेटिंग करने के बाद आपने बैक आना है। यहाँ पे दरमियान में रेड कलर का मैक बना हुआ है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी, आपने स्टॉप कर देना है। आप इस तरह रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और यहाँ से आप स्टॉप कर सकते हैं। स्टॉप करने के बाद आपने एक बात का ध्यान रखना है, ऊपर जो स्टार बना हुआ है इस पर आपने लाजमी क्लिक करना है। इस पर आपने क्लिक कर देना है, ये रेड हो जाएगा। इसके बाद आपने 3 डॉट पर क्लिक करना है और रिकॉर्डिंग में जाना है। यहाँ पे आपने रिकॉर्डिंग पर क्लिक करके इसे सेव कर देना है। जब आप इसे सेव करेंगे तो 2 ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेंगे, सेव ओरिजिनल रिकॉर्डिंग। ये आपसे पूछ रहा है कि आप ओरिजिनल वॉइस सेव करना चाहते हैं या सेव विद इको इफेक्ट। आपने इको इफेक्ट पर ही चेक लगा रहने देना है और इसमें ही सेव कर लेना है। ओके पर क्लिक कर दें तो ये सेव हो जाएगी, ये फाइल सेव हो जाएगी। और वीडियो देखने का शुक्रिया। इसी तरह के मज़ीद वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।